हाय गाइस, मैं हूं राहुल और आज हमारे साथ हैं प्रदीप। आज हम एक प्रैंक शूट करने जा रहे हैं। भाई क्या कर रहा है भाई, क्या यही कर तो रहा प्रैंक है हमारा। आइए देखते हैं हम लोगों का क्या रिएक्शन होता है इसके ऊपर। है? आइए देखते हैं। कमाल कर ओ मम्मा। तो गाइस, कैसी लगी आप लोगों को हमारी खुशूस वाली परफॉर्मेंस? लाइक करें, शेयर करें और कमेंट करना बिल्कुल ना भूलें। और सब्सक्राइब जरूर करें हमारा चैनल द हंगामा फिल्म्स। अब मौज लेगी दिल्ली। बाय।